गया कि अपना मेरा रोज मिले शुक्रवार को वो पानी में भी थी छोटा मोटा घर वाला का बहुत दिक्कत कभी गल पानी के बीच में एक मतलब कि टमका और क्या थी छप्पर वाले कहाँ गाँव ये कुछ बना होगा दूसरा चीज़ चला बोले रहा था अभी तो आधा 20 दिन अब वही बात पूरा डूबा उतार के देखिए साला ट्रेन से तो नाला पहुँच हेलो पानी भर के 40 नाला सीधे ले जाके थाना पर जमा कर इधर कम है मुर्गी है नीचे इधर कम है इधर सही है तू रहे तो